आई एम श्योर एक्सेल के ये 5 शॉर्टकट की जो आपको शायद ही पता होगा। नंबर 1, अगर आप टॉप रो को सिलेक्ट करके कीबोर्ड के हेल्प से अल्ट को होल्ड करके WFR प्रेस करते हो तो आपका टॉप रो आसानी से फ्रीज हो जाएगा। नंबर 2, अगर आप अपने डेटा को सिलेक्ट करके अल्ट को होल्ड करके OA प्रेस करते हो तो आपका ऑटो फॉर्मेट मेन्यू ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको काफी सारे फॉर्मेट देखने को मिल जाएगा जिसे आप सेलेक्ट कर सकते हो। नंबर 3, अगर आप कंट्रोल पेज डाउन प्रेस करते हो तो आप नेक्स्ट सीट पे चले जाओगे और कंट्रोल पेज अप प्रेस करते हो तो आप प्रीवियस सीट पे चले जाओगे। नंबर 4, अगेन अपने डेटा को सेलेक्ट करके अल्ट को होल्ड करके F4 की प्रेस करते हो तो आपके डेटा के बिहाफ पे चार्ट बन के तैयार हो जाएगा। नंबर 5, जानने से पहले इस वीडियो को लाइक करके सेव कर लीजिए वरना इन 5 टिप्स को भूल जाओगे। अगर आप अल्ट इक्वल टू प्रेस करते हो तो आपका सम होके आसानी से आ जाएगा और ऐसे मोर टिप्स के लिए फॉलो करना ना भूलें।